आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है प्रोनाउंसिएशन, जिसमें हम आज 6th वावल को करेंगे। ये उसका सिंबल है और ये साउंड देता है ओ की, तो इसमें ओ की साउंड आएगी। ये ए को अगर हम उल्टा कर दें तो उस जैसा सिंबल है इसका। और ये 8th वीडियो है हमारी इसमें, तो करते हैं इसमें कुछ वर्ड, उस वर्ड को डिस्कस करेंगे जिसमें आपको जो है ओ की साउंड आएगी। और ये साउंड जो है हमारी शॉर्ट साउंड है, तो कुछ वर्ड की प्रैक्टिस करेंगे साथ साथ। तो सबसे पहला जो वर्ड है जो ओ के साथ बोला जाएगा वो वर्ड है हमारा WAS। तो इसको क्या बोल लेंगे? वोज, वोज, वोज। नेक्स्ट वर्ड है WHAT। तो इसको क्या बोलेंगे? वॉट, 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 वॉट डू यू वांट, वॉट। नेक्स्ट है वांट, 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 वांट। नेक्स्ट वर्ड है वॉच, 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 वॉच। नेक्स्ट वर्ड है वॉश, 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 वॉश। नेक्स्ट वर्ड है QUALITY। तो इसको क्या बोलेंगे? क्वालिटी, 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 क्वालिटी। नेक्स्ट वर्ड है BECAUSE। इसको क्या बोलेंगे? बिकॉज, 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 बिकॉज। नेक्स्ट है वर्ड हमारा AUSTRIA। इसको क्या बोलेंगे? ये है हमारा ऑस्ट्रिया, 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 ऑस्ट्रिया। नेक्स्ट है ऑस्ट्रेलिया, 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 ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट वर्ड है हमारा CAULIFLOWER। इसको क्या बोलेंगे? कॉलीफ्लावर, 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 कॉलीफ्लावर। नेक्स्ट है POT। इसको क्या बोलेंगे? पोट, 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 पोट। नेक्स्ट है DOG। इसको क्या बोलेंगे? डॉग, डॉग, डॉग। नेक्स्ट वर्ड है LORRY। इसको क्या बोलेंगे? लॉरी, लॉरी, लॉरी। नेक्स्ट वर्ड है GONE। इसको क्या बोलेंगे? गॉन, गॉन, गॉन। नेक्स्ट वर्ड है COUGH। इसको क्या बोलते हैं? कॉफ, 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 कॉफ। नेक्स्ट है TROUGH। इसको क्या बोलेंगे? ट्रॉफ, ट्रॉफ, ट्रॉफ। नेक्स्ट वर्ड है GLOUCESTER। इसको क्या बोलेंगे? ग्लोस्टर, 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 ग्लोस्टर। नेक्स्ट है KNOWLEDZE। इसको क्या बोलेंगे? नॉलेज, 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 नॉलेज। तो ये थे हमारे आज की जो वाउल है उसके कुछ वर्ड। तो देखो, सबसे पहले वर्ड था हमारा वोज, वोज, वोज। इसमें क्या करना है आपको? जो आपके लिप हैं उनको राउंड करके बोलना है। देखो, एक्सप्रेशन भी देखने साथ साथ। वोज, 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 ऐसे वोज। नेक्स्ट वर्ड है वॉट, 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 वॉट डू यू वांट, वॉट, वॉट। नेक्स्ट वर्ड है वॉन्ट, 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 वॉन्ट। नेक्स्ट है वॉच, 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 वॉच। नेक्स्ट है वॉश, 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 वॉश। नेक्स्ट वर्ड है क्वालिटी, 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 क्वालिटी। नेक्स्ट वर्ड है बिकॉज, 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 बिकॉज। नेक्स्ट वर्ड है ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया। नेक्स्ट वर्ड है ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट वर्ड है कॉलीफ्लावर, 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 कॉलीफ्लावर। नेक्स्ट वर्ड है पॉट, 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 पॉट। नेक्स्ट वर्ड है डॉग,
डॉग डॉग। नेक्स्ट वर्ड है नॉलेज नॉलेज नॉलेज। नेक्स्ट है ग्लोस्टर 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 ग्लोस्टर। नेक्स्ट है ट्रॉफ ट्रॉफ ट्रॉफ। नेक्स्ट है कॉफ कॉफ कॉफ। नेक्स्ट वर्ड है गोन गोन गोन। नेक्स्ट वर्ड है लॉरी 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 लॉरी। तो ये था हमारा आज का वाउल, 6th वाउल था ये। इसमें देखो ये इसका सिंबल है और जो साउंड है वो किसकी, इसमें ओ की साउंड आएगी आपको। और ये कुछ वर्ड हमने बोल कर देखे जिसमें सभी में ओ की साउंड आई है। और ये हमारी इस सीरीज़ की 8th वीडियो है। तो इसमें और भी आगे वीडियो आएंगी, पहले भी वीडियो बन चुकी हैं, तो वो भी आप चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। और वर्ड की आपको प्रैक्टिस करके देखनी है और फिर जो वर्ड है तो उसको प्रॉपर जो प्रोनाउंसिएशन है उसके साथ ही बोलकर देखना है। क्योंकि अगर आप प्रॉपर प्रोनाउंसिएशन के साथ बोलना शुरू करोगे तभी आपकी जो प्रोनाउंसिएशन है वो बेटर होगी और तभी आपका जो है इसमें डिफरेंस पता लगेगा कि औरों से आपका जो है कितना फ़र्क है बोलने में। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।